हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं आरएनएच एकेडमी क्लास 6 के क्लास की, और इसमें हम बात करेंगे कुछ चीजों के बारे में। तो आइए देखते हैं वो चैप्टर्स कौन कौन से हैं जिनके बारे में हमें स्टडी करना है। तो ये पहला चैप्टर है हमारा कंप्यूटर लैंग्वेज, आज हम इसी के बारे में स्टडी करने वाले हैं। सो व्हाट इज कंप्यूटर लैंग्वेज, टॉकिंग अबाउट कंप्यूटर लैंग्वेज। सो सी हियर, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, आई एम टॉकिंग अबाउट मशीन लेवल लैंग्वेज, एंड द टर्म लो लेवल मीन्स closeness to way in which machine understands. It means to say depend on machine. Low level language is depend on machine, okay? And this language in the form of zeros and ones called binary numbers and is understood directly by the computer, okay? Machine language was first generation computer language. So machine language was first generation computer language, okay? A sample code in machine language is shown below. See, here is a sample code shown below. So this is a kind of machine level language. So difficult to understand. Okay. Now talking about the second programming language, and what is the second programming language? The second programming language is assembly level language. Closest to machine level language, but not actually machine level language. Okay. An assembly language is a programming language that can be used to directly tell the computer what to do. It is almost exactly like the machine code that a computer can understand. Okay, so what I'm telling you ki ye jo code hota hai ye machine level language ke code ke jaisa hi hota hai, aur is code ko machine level language mein badalne ka kaam karti hai assembler. Theek hai. So assembler is a kind of translator. Okay, assembly language comprises the second generation. Isko hum second generation low level language requires extensive knowledge of hardware since it machine dependent. Kyunki ye machine dependent hoti hai to hame achhi khasi knowledge iske liye chahiye hoti hai agar isko aapko samajhna hai to. Theek hai. To overcome the limitation, high level language has been developed which uses normal English, like easy to understand statements to solve any problems. High level language iske vipreet bahut easy to learn, easy to understand thi, bahut samajhne mein aasan thi. Theek hai. Aur high level language are computer independent. It's mean to say ki ye machine pe dependent nahi hoti hai, ye computer independent hoti hai. Theek hai. And programming becomes quite easy and simple. Aur programming kafi easy aur simple ho jati hai. ठीक है, यहाँ पर आपको बहुत सारे लैंग्वेजेस के नाम मिल जाएंगे यहाँ पे लिखे हुए. जैसे यहाँ पे बेसिक लिखा है, बिगनर्स ऑल पर्पस सिंबॉलिक कोड इंस्ट्रक्शंस कोड. ठीक है, एंड सेकंड इज कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज कोबोल, फोर्ट्रान, फॉर्मूला ट्रांसलेटर. सी इज अ काइंड ऑफ स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ओके, आई एम टॉकिंग अबाउट C++. इट इज अ काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ओओपी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. इट मीन्स टू से ओओपी मीन्स ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं हाई लेवल. अब फोर्थ जनरेशन की बात करते हैं. यहाँ पे देख सकते हैं फोर्थ जनरेशन लैंग्वेज आर नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज. द प्रोग्रामर डज नॉट हैव टू गिव द डिटेल्स ऑफ प्रोसीजर इन प्रोग्राम्स. ओके, सो सी लैंग्वेज इज अ काइंड ऑफ प्रोसीजरल प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ठीक है, और C++ is a kind of object oriented programming language. Okay, so there are some difference between procedure oriented and object oriented. What is the difference between procedure oriented and object oriented? See here, in fourth generation language are non procedural languages. It means to say ki procedure oriented nahi hoti thi, ye object oriented hoti thi, object pe depend hoti thi. Theek hai, aur procedure oriented mein hum procedure pe depend hote the. Theek hai, the programmer does not have to give the detail of procedure in the program. जैसे सपोज कीजिए अगर कोई फंक्शन लिखा हो, जैसे मैं लिख दूं run, रन. ठीक है, ये एक फंक्शन बना दिया हमने, लेकिन ये रन फंक्शन को देखने से क्या पता लगेगा आपको? जैसे अगर हम यहां पर मैं लिख देता हूं, एक फंक्शन बना रहा हूं मैं un. ठीक है, ये लिखा मैंने और यहां लगा दिया ये ब्रैकेट, तो ये एक फंक्शन बन गया. इससे क्या पता लगता है कि कोई दौड़ रहा है, रनिंग कोई कर रहा है, इस बात का पता लग रहा है. ठीक है, लेकिन ये नहीं पता लग रहा कि कौन रन कर रहा है, क्यों रन कर रहा है, ये सब सारी चीजें पता नहीं लग पा रही हैं. तो जो प्रोसीजर ओरिएंटेड थी वो कुछ ऐसी ही थी. ठीक है,
और जबकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में हमें ऑब्जेक्ट का पता होता है, ठीक है। तो ये है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड और प्रोसीजर ओरिएंटेड। मेजर फोर्थ जनरेशन लैंग्वेजेस आर यूज्ड टू गेट इंफॉर्मेशन फ्रॉम फाइल्स एंड डेटाबेस। डेटाबेस और फाइल से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए ये सारी चीजें यूज होती थी। दे आर क्वेरी लैंग्वेजेस, ये क्वेरी लैंग्वेजेस हुआ करती हैं विच आर यूज टू आंसर क्वेरीज और क्वेश्चन अबाउट डाटा फ्रॉम द डाटाबेस, और डाटा जो भी क्वेश्चन है डाटाबेस से उसका आंसर निकाल करके दिया जाता है। फिफ्थ जनरेशन की बात कर लेते हैं। फिफ्थ जनरेशन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस विल परमिट द यूजर टू गिव कमांड्स इन अ मोर कन्वर्सेशनल वे। फिफ्थ जनरेशन की जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और भी ज्यादा कन्वर्सेशनल वे में कमांड्स को देने के लिए हमें अलाउ करती है। दीज विल यूज वॉइस इनपुट डिवाइस रादर देन, अब आप गूगल पे सर्च कीजिए कोई भी चीज, तो जो भी चीज गूगल पे सर्च करते हैं आप वॉइस के थ्रू सर्च कर सकते हैं, कुछ इस तरह की चीजें हुआ करती हैं। तो ये फिफ्थ जनरेशन की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि ये प्रोग्रामिंग की चीजें आपको समझ में आई होंगी, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कितने टाइप की हो गई, देखिए पहला तो हो गया मशीन डिपेंडेंट वाली यानी मशीन लैंग्वेज वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है, जो कि मशीन डिपेंडेंट थी। दूसरा क्या हो गया, दूसरा हो गया असेंबली लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है, और तीसरा हो गया हाई लेवल। तो तीन तरह की है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गई हमारे पास, ठीक है। और जनरेशन क्या है, कंप्यूटर की जो है पांच, कुल मिला के पांच जनरेशन है, ठीक है। तो दो जनरेशन के बारे में लोग पढ़ चुके हैं, फोर्थ जनरेशन और फिफ्थ जनरेशन, ठीक है। इंटरप्रेटर की बात कर रहा है कंपाइलर, कंपाइलर क्या होता है, असेंबलर क्या होता है, इंटरप्रेटर क्या होता है, इन तीनों की हम बात पहले कर लेते हैं। तो कंपाइलर क्या होता है, देखिए जो भी कोड हम लिखते हैं ना, मैं आपको कोड लिख के दिखाता हूं, देखिए यहां पे ध्यान दीजिए, यहां पे मैं कुछ लिख रहा हूं, इस कोड को आप बस समझिएगा कि मैं क्या कहना चाहता हूं, ठीक है। परसेंटी एस एडिशन, ठीक है, ये लिख दिया हमने, और यहां पर सी में जाकर वैल्यू स्टोर हो जाएगी, ठीक है, और यहां पर रिटर्न जीरो कर देंगे हम, रिटर्न जीरो, ठीक है। और यहां से इसको सेव करने की बारी, तो इसको सेव करते हैं, ठीक है, इसको सेव किया हमने। अब यहां से इसको देखिए बिल्ड पे जाके और इसको कंपाइल कराऊं, कंपाइल करंट फाइल, तो इसको कंपाइल करवाया हमने, तो यहां पे देख सकते हैं सक्सेसफुली हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो चुका है, यानी कि ये जो कोड है इसकी जगह कुछ और लिखा हुआ आ चुका है, ये हमें दिखाई नहीं देगा, ठीक है, लेकिन कुछ और लिखा हुआ आ चुका है। नाउ आई एम गोइंग टू रन दिस प्रोग्राम, सो सी हियर, मैंने क्या कहा था, यहां पे लिखा हुआ है एंटर अ नंबर, चलिए एक नंबर एंटर करते हैं, ठीक है। अब यहां पे दूसरा नंबर एंटर करना है आपको, ठीक है, तो दोनों नंबर एंटर किया हमने, 7 और 4, इसका जो एडिशन है वो 11 होगा, निश्चित तौर पे 11 होगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। अब इस प्रोग्राम को मैं दोबारा से रन करवा रहा हूं, ठीक है, कंपाइल नहीं, मैंने डायरेक्ट रन करवा दिया है। अब 66 लिखा हमने और 9 लिखा, तो रन करवाया हमने, तो इसका भी एडिशन होकर आ गया। तो ये जो प्रोसीजर है ना, यहां पर जब मैं इसको कंपाइल कर रहा हूं, देखिए यहां से कंपाइल जब मैं करूंगा तो ये कंपाइल करने के दौरान कुछ और लिखा हुआ आ जाएगा, तो यही कंपाइलेशन कहलाता है। एक ही बार में इस पूरे कोड को किसी दूसरे भाषा में ट्रांसलेट कर देना, यही कहलाता है कंपाइल करना। इंटरप्रेट करना क्या होता है, इंटरप्रेट करते समय हम जावा में इंटरप्रिटेशन की बात करते हैं, तो पहले ये एक लाइन को क्या करेगा, इंटरप्रेट करेगा, फिर ये दूसरे एक लाइन को क्या करेगा, इंटरप्रेट करेगा। इंटरप्रेट करने का क्या मतलब, इंटरप्रेट करने का मतलब इस लाइन के बजाय कोई और लाइन आ जाएगी, ठीक है, दैट इज कॉल्ड इंटरप्रिटेशन, ठीक है। और यहां पर इस फिर इसको करेगा, फिर इसको करेगा, लाइन वाइज सबको करता जाएगा, लेकिन कंपाइलिंग करते समय क्या होगा, ये पूरा का पूरा कोड ही चेंज हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड कंपाइलेशन, ठीक है। उम्मीद है बात समझ में आई होगी। नाउ मूव ऑन टू आवर टॉपिक, तो ये हमें समझना है असेंबलर कंपाइलर और इंटरप्रेटर। तो कंपाइलर और इंटरप्रेटर तो आपने समझ लिया, अब असेंबलर की बात कर लेते हैं। तो कंपाइलर क्या होगा, कंपाइलर एक प्रकार का ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हमारे प्रोग्राम को, जो हम लिखते हैं हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग जो लिखते हैं, या प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग जो हम लिखते हैं, सी लैंग्वेज में लिखे हैं या जावा में लिखे हैं या सी प्लस प्लस में, जो भी चीजें लिखते हैं, अभी हम बात करेंगे, चूंकि कंपाइलर की बात कर रहे हैं तो हम किसकी बात करेंगे, सी प्लस प्लस की या सी की। तो सी प्रोग्रामिंग या सी प्लस प्लस में जो भी हम प्रोग्राम लिखते हैं वो क्या होता है, वो जब कंपाइल करते हैं तो कोई और चीज इसमें आ जाती है, लिखी हुई कोई और चीज, इट कन्वर्टेड टू अ वेरी स्ट्रेंज फाइल, ठीक है।
और उसके बाद जब हम रन करवाते हैं उसी प्रोग्राम को, तो जो हमारे लैंग्वेज में जो है वो हमारा आंसर आ जाता है, ठीक है। यानी कि कहीं ना कहीं मशीन से कॉन्टेक्ट है इसका, ठीक है। पहले मशीन वाली भाषा में कन्वर्ट हो जाना उसका, फिर हमारी भाषा में आंसर मिलना, ये सारी चीजें चल रही होती हैं, ठीक है। अच्छा, ये सोर्स प्रोग्राम क्या कहलाता है, जो हमने कोड लिखा था ना उसे हम सोर्स प्रोग्राम कहते हैं। और कंपाइलर क्या करता है, उसको एक ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में चेंज कर देता है। ऑब्जेक्ट प्रोग्राम, जैसा कि मैंने बताया कि जो हमने कोड लिखा उसके जगह कुछ और लिखा हुआ आ जाता है, यानी कि मशीन लेवल लैंग्वेज में कुछ और लिखा हुआ आ जाता है, ठीक है। तो यही कंपाइलर का काम होता है। इंटरप्रेटर का काम क्या होता है, इंटरप्रेटर का काम लाइन वाइज, जो काम कंपाइलर एक ही बार में पूरे प्रोग्राम को करता है, इंटरप्रेटर लाइन वाइज इंटरप्रेट करने का काम करता है, एक एक लाइन, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहां पर असेंबलर की, यानी असेंबली लेवल लैंग्वेज, जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो कि नियर अबाउट मशीन लेवल लैंग्वेज के जैसे ही होती है, उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ पे असेंबलर की बात कर रहा है, तो असेंबली लेवल लैंग्वेज तो आपको समझ में आ गया कि क्या होता है, वो नियर अबाउट मशीन लेवल लैंग्वेज के जैसे ही होता है। कुछ सिंबॉलिक कोड होते हैं, अल्फा न्यूमेरिक कोड्स होते हैं, जिनके बदौलत हम उस प्रोग्रामिंग को चलाते हैं, चलता है वो प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो अब असेंबलर क्या करता है, असेंबलर असेंबली लेवल लैंग्वेज कोड को मशीन लेवल लैंग्वेज कोड में बदलने का काम करता है, यानी कि जो सोर्स प्रोग्राम है हमारा उसको असेंबलर उठाएगा और ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में, यानी कि एक मशीन वाली भाषा में बदलने का काम करता है। तो उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आई होगी। तो इन तीनों का डेफिनेशन बिल्कुल क्लियर है, इसमें तो कोई डाउट होगा नहीं। चलिए अब हम लोगों ने सब कुछ समझ लिया है, ठीक है। यहां पर कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं, इन क्वेश्चन पर हम लोग तब डिस्कस करेंगे जबकि हम क्लास लेंगे, ठीक है। तो आप व्हाट्सएप पर डायरेक्ट हमसे कॉन्टेक्ट में रहिएगा और उस वक्त हम इसको पूरा अच्छे से डिस्कस भी करेंगे, ठीक है। उम्मीद है कि ये फुल फॉर्म वगैरह आपको, देखिए फुल फॉर्म पे बहुत जोर डालिएगा, जैसे ये है बेसिक बिगिनर्स ऑल पर्पस सिंबॉलिक इंस्ट्रक्शन कोड है, ठीक है। कोबोल है, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। फोर्ट्रान है, फॉर्मूला ट्रांसलेटर, ठीक है। अच्छा, सी प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है या सी प्लस प्लस प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है? तो देखिए सी प्लस प्लस जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है। ओओपी का नाम मतलब क्या होता है, ओओपी का मतलब होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, और प्रोसीजर ओरिएंटेड पीओसी, पीओपी प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग यानी पीओपी, ठीक है। तो ये सी जो है प्रोसीजर ओरिएंटेड होती है और सी प्लस प्लस जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड होती है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि यह बात आपको समझ में आई होगी। चलिए अगर बात अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं वीडियो को। इसके अलावा और भी कोई डाउट हो तो आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट में रहिएगा, उस वक्त मैं आपको सारे डाउट्स ये क्लियर करके दे दूंगा। अब यहां पर कुछ क्वेश्चंस भी दिए हुए हैं जो पहले से सॉल्व किए गए हैं, ठीक है। यही आपका पहला चैप्टर था कंप्यूटर लैंग्वेज का, जो मैंने पूरा बता दिया है। इसमें कोई भी डाउट होता है आप कॉन्टेक्ट में रहिए। अब यहाँ पे ये कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, व्हाट डू यू मीन बाई मशीन लैंग्वेज, तो ये सारे क्वेश्चंस हम लोग तभी देखेंगे और तभी इसको समझेंगे जबकि आप कल क्लास में होंगे, ठीक है। तो ऑनलाइन क्लास का इंतजार कीजिए, कल 9 बजे से क्लास आपके स्टार्ट होंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।